गांव में बबलू नाम का एक लड़का रहता था। देखने में अच्छा खासा था, लेकिन उसकी एक समस्या थी, वह बहुत आलसी था। दिन भर खटिया पर पड़ा रहता, कभी काम नहीं करता। उसकी माँ दिन रात उसे समझाती, बबलू कुछ काम कर ले, शादी करनी है कि नहीं। बबलू आलस से जवाब देता, माँ कोई ऐसी लड़की हो जो मुझे जैसे हूँ वैसे ही स्वीकार कर ले। गांव वालों को चिंता थी कि बबलू की शादी कैसे होगी। तभी एक दिन चमत्कार हो गया। एक दिन बबलू की चाची दौड़ती हुई आई और बोली, अरे बहन, मुबारक हो, तुम्हारे बबलू के लिए लड़की का रिश्ता आया है। बबलू की माँ हैरान, अरे कौन सी लड़की हमारे आलसी बेटे को पसंद कर सकती है। चाची बोली, लड़की शहर की है, उसके माता पिता कहते हैं कि उन्हें ऐसा लड़का चाहिए जो बहुत शांत और कम बोलने वाला हो। अब गांव के लोग जानते थे कि बबलू शांत नहीं बल्कि आलसी है, लेकिन शादी का मौका था तो माँ ने झटपट हाँ कर दी। शादी की तैयारियां जोरों पर थीं। बबलू खुश था कि बिना मेहनत की शादी हो रही है, लेकिन उसे एक झटका लगा जब उसकी माँ ने कहा, बबलू बारात में तुम्हें घोड़ी पर चढ़ना होगा। बबलू बोला, माँ घोड़ी पर बैठने की क्या जरूरत, ट्रैक्टर से नहीं जा सकते। गांव वाले हंसने लगे। किसी ने कहा, अरे बबलू बारात घोड़ी पर ही जाती है, वरना क्या तू दूल्हा बनेगा या खेत जोतेगा। बबलू मजबूरन तैयार हुआ, लेकिन जब घोड़ी पर बैठा तो उसने ऐसा मुंह बनाया जैसे बोर्ड परीक्षा देने जा रहा हो। शादी अच्छे से हो गई। बबलू की दुल्हन रश्मि बहुत समझदार लड़की निकली, लेकिन असली मजा तो विदाई में आया। रश्मि की माँ ने कहा, बबलू बेटा दुल्हन को अच्छे से रखना, काम में मदद करना। बबलू चौंक गया, क्या मुझे भी काम करना होगा। रश्मि मुस्कुराई और धीरे से बोली, अगर काम नहीं करोगे तो मैं रोज आलू की वही उबली सब्जी बनाऊंगी। अब बबलू को खाने से बहुत प्यार था। उसने तुरंत कहा, नहीं नहीं मैं काम करूंगा, लेकिन आलू की सब्जी मत बनाना। गांव वाले हंसने लगे। बबलू की माँ बोली, चलो। शादी के बहाने बबलू सुधर तो गया। शादी के बाद बबलू ने आलस छोड़ दिया। अब वह खेत में काम करता, पत्नी की मदद करता और गांव के लोग चिढ़ाते, अरे बबलू तुझे शादी से पहले काम करना चाहिए था, अब बीवी के डर से कर रहा है। बबलू मुस्कुराकर कहता, डर नहीं, प्यार में काम कर रहा हूँ। इस तरह एक आलसी लड़के की शादी ने उसकी जिंदगी बदल दी और गांव में उसकी कहानी सालों तक सुनाई जाती रही।